रोहित संग निशा जी, आप दोनों के लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करते हैं। रोहित जी, बहुत खूबसूरत है आंखें आपका। कि निशा जी, बहुत खूबसूरत है ये आंखें आपकी, इन्हें बना दो चाहत हमारी। हम नहीं मांगते दुनिया की खुशियाँ, कि हम नहीं मांगते दुनिया की खुशियाँ, जो तुम बन जाओ मोहब्बत हमारी।